अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो। अपने पास एक वीवो का फ़ोन आया है, वीवो Y50। इसमें चार्जिंग का प्रॉब्लम है और डिस्प्ले ऐसा निकला हुआ है। हम डिस्प्ले पेस्टिंग करेंगे और चार्जिंग पिन चेंज करेंगे। एक इजी ट्रिक बता देता हूँ मैं आपको चार्जिंग पिन चेंज करने का। ये देखो दोस्तों, चार्जर इतना ही लगता है इसमें, इससे ज़्यादा नहीं लगता और ये ऐसे निकल भी जाता है। इतना ही चार्जर इसमें लगता है, कितना भी प्रेस करेंगे तो, और ये चार्जर इजीली निकल जाता है। तो हम इसका चार्जिंग पिन चेंज करने वाले एक इजी ट्रिक बता देता हूँ आपको मैं। सबसे पहले हम इसका सिम इंसर्ट करेंगे, सिम निकल देंगे, सॉरी। सिम निकाल दिए। अब हम ये फ़ोन खोलने वाले। इसका पैनल पूरा निकलेगा, नहीं तो कुछ लोग इसको हीट करके सिर्फ इतना ही पैनल निकलते हैं, पूरा ढक्कन के साथ निकलेगा। तो खोलेंगे, पूरा स्क्रू खोलेंगे। क्या है कि हमारे स्टूडेंट्स, मैं वीडियो को थोड़ा भागा देता हूँ, स्क्रू बहुत सारे। अब स्क्रू खोल दिया पूरे मैंने। अब ये रिमूव करेंगे। सबसे पहले बैटरी कनेक्टर निकालेंगे। एक आसान ट्रिक बता देता हूँ दोस्तों चार्जिंग पिन चेंज करने की। कुछ लोगों को प्रॉब्लम आती है चार्जिंग पिन चेंज करने से, माइक बंद पड़ता है या नेटवर्क में प्रॉब्लम आता है। ये सी टाइप का पिन है दोस्तों, तो देखिए सी टाइप पिन है। तो इसको कुछ लोग हीट करने के टाइम पे आजू बाजू के कंपोनेंट निकल जाते हैं किसी के हाथ से, तो हम इसको हीट करके ही निकलेंगे। लेकिन उससे पहले इसमें हम पेस्ट डाल के पीपीडी लगा के इसको कन्वर्ट करेंगे पीपीडी में। अगर ये पीपीडी में कन्वर्ट होगा तो जल्दी निकल जाएगा। तो अभी हम इसको पहले पीपीडी में कन्वर्ट करेंगे, फिर उसको एकदम इजीली रिमूव करेंगे। डाल दिए, इसको कन्वर्ट करेंगे पीपीडी में। इसको कन्वर्ट कर चुके हैं, अब इसको क्लीन करेंगे। एकदम इजी ट्रिक है दोस्तों, इससे जो सब बोर्ड है वो ज़्यादा हीट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेंगे, एकदम नॉर्मल में निकल जाएगा। अब मैं इस ब्लेड से इसका बैक साइड का ग्लू कट करूँगा। ग्लू कट करते ही पिन अपने आप बाहर आ जाएगा।
पिन को कोई हीट देने की ज़रूरत नहीं, नॉर्मल सिर्फ ग्लू भी कट करेंगे तो भी पिन बाहर आ जाएगा इसका। तो हम अभी ग्लू कट करने में जो रेगुलर ईयर और टेम्परेचर रहता है उसी से ही करेंगे हम। तो देखिए दोस्तों, ग्लू जैसे ही कट कर अब पिन अपने आप बाहर आ गए और आजू बाजू में कोई कंपोनेंट हिले भी नहीं और मिस भी नहीं हो गए, सब जैसे कोई सी है। अब इसको हम क्विक लगा के क्लीन करेंगे। इसको क्लीन करेंगे, थोड़ा सा पेस्ट डालूँगा। क्लीन हो गया। इसको पीपीडी में कन्वर्ट करूँगा, बैक साइड का ही जो, पहले उसको भी क्लीन करूँगा फिर पीपीडी में कन्वर्ट करूँगा। उसके जो पॉइंट है उसको सब पीपीडी में कन्वर्ट करूँगा। आप पे जो ब्लैक ग्लू छुपा हुआ है वो हल्का सा मशीन से निकाल दूँगा उसको। अब ये पूरी तरह से क्लीन हो चुका है। अब हम इसमें चार्जिंग बेस लगा देंगे, न्यू वाला। ये न्यू पोर्ट है चार्जिंग बेस, इसको हम लगा देंगे इसमें। एकदम इजी ट्रिक है दोस्तों। लोग 20 रुपये का बेस चेंज नहीं करते, डायरेक्ट सीसी बोर्ड चेंज करते हैं। ऐसा लगता है बहुत हार्ड है, लेकिन बहुत इजी ट्रिक है। सिर्फ 10 मिनट टाइम लगता है। हम मार्केट से चार्जिंग फ्लैश लेते हैं, लोकल वाला वो लगाते हैं। उससे फिर नेटवर्क में वगैरह प्रॉब्लम आता है, माइक में दिक्कत आती है, नेटवर्क छोड़ पकड़ करता है उसमें। तो सीसी बोर्ड चेंज नहीं करना है कभी भी, ओरिजिनल ही रखना है। तो मार्केट में वो ओरिजिनल मिलता नहीं है, ज़्यादा करके कॉपी आता है। मैं इसको पीपीडी से सोल्ड करूँगा, उससे जल्दी हो जाता है। करने को नहीं आ रहा क्या? मैं आ रहा हूँ। ये रिसोल्व कर लिए।
पूरा पॉइंट रिसोल्व करना है। तो हो गए रिसोल्व पूरे पॉइंट। इसको क्लीन करेंगे। क्लीन भी हो गया। अब हम चेक करेंगे। ये हो गया है। अभी हम इसको चेक करेंगे हमारा मोबाइल चार्ज हो रहा है नहीं। बैटरी कनेक्ट करेंगे। रिमोट कर देता हूँ। ये अब चार्जर लगाएंगे इसमें। ये देखो दोस्तों, चार्जिंग पकड़ लिया, चार्जिंग हो रहा है। ये देखो दोस्तों, हो गया। कुछ लोग सी टाइप देख के कोई रिपेयर नहीं करते, कुछ लोग डायरेक्ट सीसी बोर्ड ही चेंज करते हैं, फालतू में पैसा वेस्ट करते हैं। हम रिपेयरिंग वाले क्यों बने? हार्डवेयर टेक्नीशियन रिपेयरिंग करने के लिए एक एक चीज़ सब रिपेयर करना आना चाहिए अपने को। कुछ लोग बोर्ड चेंज करते हैं, 150-200 रुपये खर्चा करते हैं। सिर्फ 20 रुपये का एक सीसी बोर्ड चेंज करना है। 20 रुपये का एक सीसी बोर्ड लेके चेंज करेंगे तो ऊपर का 130 रुपीज़ भी बचता है अपना। 150-200 रुपये का जो स्ट्रिप खरीदते हैं मार्केट से, और ऊपर से वो डुप्लीकेट भी होता है, उससे नेटवर्क में प्रॉब्लम आता, वो सबसे बच जाते। फिर अगर ओरिजिनली स्ट्रिप लगा रहेगा और बेस चेंज करेंगे तो एकदम इजी ट्रिक है दोस्तों। अगर ऐसे वीडियो और देखना है तो हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।